किसान और बिल्ली मिलकर एक बर्फ से घर बनाते हैं। जहां ये किसान बहुत दूर दूर से बर्फ को लाता है, वहीं बिल्ली भी बहुत मेहनत करती है। कुछ दिनों में घर बनकर तैयार हो जाता है और फिर किसान और बिल्ली मज़े से आइसक्रीम खाते हैं और घर के अंदर आराम करते हुए जूस पीते हैं। एक दिन जब किसान घर पर नहीं होता है, तभी एक भालू आता है और घर को आग से पिघलाने लगता है और घर को तोड़ देता है। जब किसान ये देखता है तो रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं।